तो भैया आज की डेट में जो मोटरसाइकिल आ रही है ना, उनमें मोटरसाइकिल के साइलेंसर की नॉइज़ बहुत ज़्यादा आ रही है। नॉइज़ बहुत ही अलग अलग तरीके से आती है। आपको मैं इस वीडियो में 2 या 3 ऐसे तरीके बताऊंगा जिससे आप नॉइज़ को लेकर बच सकते हो और अपनी गाड़ी के साइलेंसर को बहुत सेफ में लंबे टाइम तक चला सकते हो। तो फटाफट से ज़्यादा नहीं करते हो, फटाफट वीडियो स्टार्ट करता हूँ। 3 या 4 तरीके समझते हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं आपके लिए। भाई हिंदुस्तान की मात्र एक ऐसी बाइक है ये वाली जिसके साइलेंसर की नॉइज़ सबसे ज़्यादा आती है अगर आप गाड़ी में लापरवाही करोगे तो। पहली लापरवाही सबसे बड़ी क्या होती है? देखो यार, ये है 164V। आपके पास 164V हो या 204V हो या 184V हो, ये जो 4V मॉडल है ना, इसके साइलेंसर का पीछे का हिस्सा थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा होता है। इसके अंदर साइलेंसर में जालियां लगी होती हैं, जिसकी जाली जो होती है मतलब साइलेंसर की जो जालियां होती हैं आगे की तरफ, जैसे साइलेंसर होता है ना, साइलेंसर के अंदर एक पाइप और होता है अलग से। वो पाइप जो होता है उसके नक्के जो होते हैं आउटसाइडर पाइप से वो टूट जाते हैं। अब टूटने का रीज़न क्या होता है? लोकल एरिया में सबसे ज़्यादा गाड़ी चलाना, थ्रॉटल को सबसे ज़्यादा फालतू में ही रेव अप करना। गाड़ी अगर आपकी रेड लाइट पे खड़ी है और आपने क्या करा, रेड लाइट खुलने से पहले ही बस आप एक सोच रहे हैं कि यार जैसी रेड लाइट खुलेगी ना मैंने 120 पकड़नी है स्पीड और टाइम ट्रैवल करके दूसरी दुनिया में जाना है अपनी बंदी से मिलने के लिए, तो ये जो मूवमेंट है ना, इस मूवमेंट पे आपकी गाड़ी का साइलेंसर पे बहुत लोड पड़ता है, वाइब्रेशन का इशू बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तीसरा सबसे बड़ा कारण, जो छोटे छोटे कारण होता है फिर मैं डिटेल में बताऊंगा। तीसरा कारण है आपकी इस मोटरसाइकिल को ज़्यादा टाइम तक खड़े रखना और चलाना कम। आप खड़े रख रहे हो मोटरसाइकिल को, या फिर पानी पड़ रहा है, पानी में चला रहे हो, रोड पर चला रहे हो, बहुत ज़्यादा गंदा खद्दड़ एरिया है और आप टाइम से वॉशिंग नहीं करा रहे हो, सर्विस नहीं करा रहे हो, तो आपकी मोटरसाइकिल के साइलेंसर में ये जाली आवाज़ करेगी ही करेगी। जाली जब आवाज़ करती है तो आपको ऐसा लगेगा कि मेरी गाड़ी के इंजन में से आवाज़ आ रही है, बट इंजन से आवाज़ नहीं आती, वो साइलेंसर की आवाज़ होती है। उस साइलेंसर की आवाज़ को आप ईजी वे में बंद करा सकते हो, बहुत ही सिंपल तरीका होता है। टीवीएस की खासकर बाइकें मैंने देखी है साइलेंसर में आवाज़ आती है, और साथ में एक स्कूटी है एंटॉर्क। इस एंटॉर्क स्कूटी के अंदर भी साइलेंसर में बहुत ज़्यादा आवाज़ आने के चांसेस होते हैं अगर जाली जल्दी से खराब हो जाए तो, टूट जाए, नक्का टूट जाए तो। ठीक है, इनको किस तरीके से ठीक कराया जा सकता है इसको समझते हैं। अगर आपकी गाड़ी के साइलेंसर की आवाज़ हो रही है, साइलेंसर में आवाज़ आ रही है, तो सबसे पहले 2 रीज़न है आपके पास। या तो मैकेनिक के पास जाकर साइलेंसर चेंज करा लो, या खराद वाले के पास जाकर साइलेंसर की जाली जो होती है उसे वेल्डिंग करा के आवाज़ को बंद करा लो। खराद वाला कभी भी कोई गारंटी नहीं लेगा कि मैं इस गाड़ी की साइलेंसर की आवाज़ बंद कर दूंगा। वो क्यों नहीं लेगा? उसका रीज़न है, साइलेंसर को पूरा फाड़ के उसको पूरा तरीके से चेक करना होता है, जो कि एक बहुत बड़ा रिस्की पार्ट हो जाता है कि साइलेंसर को आप ऑपरेशन कर रहे हो। और मैं एग्जाम्पल देता हूँ समझाना। एक साइलेंसर है, इस साइलेंसर के अंदर जाली आवाज़ कर रही है, ये साइलेंसर कंपनी के तरीके से, कंपनी के नज़रिए से खराब हो चुका, डैमेज हो चुका, इसको चेंज कराना पड़ेगा। पर आउटसाइडर मार्केट जो होती है, उस मार्केट में कुछ खरादियाँ बैठे होते हैं जो बहुत अच्छे होते हैं, बहुत अच्छे लेवल के होते हैं। उन पे जाके आप साइलेंसर की जाली को फाड़ के, मतलब साइलेंसर का बक्कल उतारेगा वो, और उसका बक्कल उतारने के बाद उसके अंदर जो जाली होती है उसको वेल्डिंग कर देगा। अब वेल्डिंग करने से होगा क्या? जब आप गाड़ी में रेस दोगे ना, तो जाली जो है, वो जो वेल्डिंग टूट गई थी उसकी, वो वेल्डिंग जुड़ने की वजह से वो जाली आपस में हिलना बंद कर देगी, नॉइज़ आना बंद हो जाएगी। ये रीज़न होता है साइलेंसर की जाली वेल्डिंग कराने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। बट रीज़न क्या होता है? अगर अब वो गाड़ी ज़्यादा हीट हो रही है, ज़्यादा गर्म हो रही है और वेल्डिंग सही तरीके से नहीं हुई है, तो वो नक्का कुछ दिनों बाद दोबारा टूट जाएगा और आपकी गाड़ी में आवाज़ फिर से आने लग जाएगी। तो इसीलिए कभी भी आप इसको कराना चाह रहे हो तो साइलेंसर को फाड़ के तरीके से ही साफ कराएं। काफ़ी सारे मैकेनिक होते हैं, वो क्या करते हैं, साइलेंसर की जाली की आवाज़ बंद कराने के लिए पूरे साइलेंसर के आगे के एल्बो पर वो जगह जगह टच करवा देते हैं, छेद करवा देते हैं। छेद करने के बाद आपस में ऊपर नीचे की तरफ वेल्डिंग करा देते हैं, जिससे वो टेम्परेरी बेस में ठीक हो जाती है, परमानेंट नहीं होती है। अब यहाँ से उसके बाद होगा क्या? जैसे ही आप ये काम करा लो, साइलेंसर की जाली को फड़वा के पूरा वेल्डिंग करा लो, उसके बाद आपको क्या करना है, साइलेंसर को मतलब एक तरीके से केयरिंग करनी है। एक तरीके यहाँ पे ये होगा कि साइलेंसर रिपेयर हो गया, वो कोई सील खुलने का कारण था, इसकी जो साइलेंसर की जाली है वो टूट रही है। टूटेगी क्यों? क्योंकि आप उसमें गलत तरीके से चलाओगे, राइडिंग गलत करोगे। तो यही एक तरीका है, उसके अलावा और कोई तरीका नहीं है। खराद वाले से साइलेंसर की वेल्डिंग कराना जाली अंदर से, या फिर एकदम डिटेल में कटवा के पूरा तरीके से चकरा के उसे सही कराना, या फिर उसकी एल्बो को कटवा के साइलेंसर दूसरा लगवा लेना, और उसमें फिर वो ये चलाना है, गाड़ी में आवाज़ आएगी बहुत ज़्यादा। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं, इसको समझना है और प्रॉपर वे में खराद वाले से ही आपको वेल्डिंग करानी है और जाली आपकी ठीक हो जाएगी। पर गारंटी वारंटी कुछ नहीं होती, वो कोई नहीं लेता गारंटी। रीज़न क्योंकि भाई वो गारंटी क्या ही लेगा यार, उससे साइलेंसर की जाली है फिर से ख़राब हो जाएगी, हाँ करोगे फिर ख़राब हो जाएगी। तो यही एक तरीका है, अगर आपकी गाड़ी के साइलेंसर की आवाज़ आ रही है जाली की, खराद वाले पे जाओ, वेल्डिंग से फड़वाओ और जाली वेल्डिंग करा लो। अगर कोई ढंग का खराद वाला है तो वो कर देगा, ऐसे ही इधर उधर का नकली बंदा है मना कर देगा वो, अब भैया हमसे हाथ जुड़वा लो, हम नहीं, हम बस की नहीं हमारे। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, तो समझो इस बात को, ठीक है ना। और हाँ, इस वीडियो में अगर आपको जानकारी मिले तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करके बताना हमारे पास कि हमारी वीडियो के अंदर क्या चीज़ आपको अच्छी लगी। उसके अलावा हमारी वर्कशॉप आना चाहो तो विजिट कर लेना, नंबर ये रहा, यहाँ रहा होगा, ठीक है। ट्यूसडे को वर्कशॉप बंद रहती है। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, बाय, टेक केयर।